किचन विद राबिया में खुश आमदीद। आज हम बनाने जा रहे हैं अचारी चिकन। अचारी चिकन बनाने के लिए हमें जो चीज़ें ज़रूरत है वो है ये चिकन 2 kg का, दही 1 पाव 1 बाउल, टमाटर 2 से 3 अदद, प्याज 2 बड़े साइज के, लहसुन 1 टेबलस्पून, अदरक 1 टेबलस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टेबलस्पून, जीरा पाउडर 1 टेबलस्पून, नमक हस्बे ज़रूरत, लाल कुटी हुई मिर्च 1.5 टेबलस्पून, अदरक बारीक कटा हुआ, धनिया बारीक कटा हुआ, अचारी मसाला कलवंजी 1 टेबलस्पून, राई 1 टेबलस्पून, मेथी दाना 1 टेबलस्पून, सौंफ 1.5 टेबलस्पून। तो मैंने ये किया है कि सौंफ और राई को दोनों को पहले से थोड़ा थोड़ा ग्राइंड कर लिया था ताकि आसानी हो जाए। चले सबसे पहले मिक्सिंग स्टार्ट कर। जी सबसे पहले हम दही में तमाम अचारी मसाले डाल देंगे। तो मैं डाल रही हूँ इसमें 1 टेबलस्पून मेथी दाना, सौंफ 1.5 टेबलस्पून, राई 1 टेबलस्पून, कलौंजी 1 टेबलस्पून। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें नमक डाल देंगे, मिर्ची डाल देंगे, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, तमाम चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसे चिकन में लगा देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और तकरीबन मैरिनेट करके 1 घंटे के लिए रख देंगे। जी ये मिक्स हो चुका है। अब इसे हम 1 घंटे के लिए रख देंगे ताकि तमाम मसाला अच्छी तरह से लग जाए। जी 1 घंटा हो चुका है। तो ऑयल हमने डाल दिया है कढ़ाई में। आप प्याज इसमें डाल देते हैं और इसे लाइट ब्राउन कर देते हैं। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, लाइट ब्राउन करने के लिए इसे रख देते हैं। प्याज हो चुका है लाइट सा। अब इसमें हम लहसुन डाल देंगे और इसे भी इसके साथ फ्राई करेंगे। अदरक डाल देंगे और इसे प्याज के साथ फ्राई कर देंगे। जी अब ये ब्राउन हो चुका है। इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटरों को हम गलाएंगे, उसके बाद में हम इसमें चिकन डाल देंगे। चले अब 2 मिनट तक हम इस पे ढक्कन रख देते हैं, कवर करके इसे रख देते हैं। जी 2 मिनट हो चुके हैं। देखें टमाटर गल चुके हैं। इस वक्त में हम इसमें मैरिनेट हुआ हुआ चिकन डाल देंगे। चले चिकन को डाल देते हैं, मैरिनेट हुआ हुआ जो था। मसाले को भी डाल देंगे। और इसे भून देंगे अच्छी तरह से।
25 मिनट हम इसे रखेंगे कवर करके, ताकि चिकन गल जाए। चले इसे कवर करके रख देते हैं। चले जब तक चिकन हो रहा है हम मिर्चों की फिलिंग कर लेते हैं जी। कट लगा के जो हमारा मसाला बच गया था उसे हमने मिक्स कर दिया और सब इकट्ठा करके रख दिया। अब उसे हम मिर्चों में लगा लेंगे, ऐसे भर के तमाम मिर्चों को इस मसाले से भर लेंगे। भरेगी जी। तो 25 से 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक कर लेते हैं। देखें कितना जबरदस्त ये हो चुका है। अब हम इसकी भुनाई भी कर लेंगे। ये इस वक्त डन है। अगर कोई ग्रेवी रखना चाहता है तो इस तरह से रख सकता है, लेकिन मैं इसको मज़ीद 10 मिनट और पकाऊंगी। अब इस वक्त में हम इसमें मिर्चें डाल देंगे, मसाले वाली, जिनको हमने मसाला लगा के रखा था जी, ये डाल देते हैं। गरम मसाला डाल देते हैं, ये गरम मसाला, अदरक, धनिया, और इसे रख देते हैं लो फ्लेम पे 10 मिनट के। 10 मिनट के बाद बनाते हैं। चलिए कवर करके लो फ्लेम पे रख देते हैं जी। 10 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम देखते हैं। देखें माशाल्लाह बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसे डिश आउट कर लेते हैं जी। उम्मीद है कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। नए आने वाले व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मौसूल हो। इसके साथ ही मुझे राबिया को इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।